ब्लॉग में आपका स्वागत है। हम आपको दिखा देते हैं, ये लेब्राडोर के क्रॉस है। दोनों ही बड़े ही शानदार है। आपको कद काठी के अंदर दिखा सकते हैं। ये देखो, बड़ा ही शानदार पीस है। आपको सिर्फ डिलीवरी चार्ज देना पड़ेगा इनका। बाकी ये ऑफर के चक्कर के अंदर दोनों को फ्री कर रखा है। ओनली डिलीवरी चार्ज आपके घर तक डिलीवरी चार्ज के अंदर ही पहुँचाया जाएगा। आप देख सकते हो दोनों को बड़े ही शानदार पीस, बड़े ही प्यारे और बड़े ही खूबसूरत से दो चेहरे। आपको केवल डिलीवरी चार्ज दो, आपके घर की लोकेशन भेजो, आपको घर तक पहुंचाया जाएगा। आप देख सकते हो बड़े ही शानदार। ये थोड़ा क्या, इसको पोषण कम मिलने की वजह से ये थोड़ा सा छोटा रह गया है। बाकी ये वाला देखो, बड़ा ही शानदार पीस है। पर दोनों सेम चार्ज के अंदर, दोनों ही मेल है। बड़े ही शानदार, आपको घर तक पहुंचाया जाएगा। ठीक है गाइस, धन्यवाद।